अस्सलामुअलैकुम जी। ये मलक बर्ड शॉप है, जीटी रोड, वहाँ कैंट। 4,000। ये जो नीले वाले हैं इनका क्या है? ये 7,000। 7,000 का। दूसरे येलो वो 6,000। 6,000 का जोड़ा है। और यो नीचे वो 7,000। ये भी 7,000 का है। ये वाला अच्छा, ये भी 7,000 का है। ये 4,000। ये 4,000 का। अच्छा, ये अकेला 4,000 का। अच्छा, ये जोड़ा इसका दूसरा कितना है? अच्छा, ऊपर पड़ा है, नजर नहीं आ रहा है। अच्छा अच्छा, ठीक हो गई। ये भी 4,000 का। ये 4,000। और ये जो है ये 6,000। ये 6,000 का। अच्छा, और ये नीचे वाला ये भी 6,000। ये भी 6,000 लाइटें ऑन कर दी। और अच्छा, ये जो नीचे वाला ये भी 6,000। ये भी 6,000 का जोड़ा। और ये जो नीचे कबूतर है ये कौन से हैं? ये लगे हैं। अच्छा, अच्छा, ये इनका क्या रेट है? ये 5,000 रुपये है। 5,000 का पेड़। और ये जो ऊपर सुरख है वो 4,000 रुपये है। अच्छा, 4,000 का पेड़। और ये जो नीपार फिर रहा है ये भी 4,000। ये भी 4,000 का। और ये जो ब्लैक है वो भी 4,000। ब्लैक भी 4,000 का है। और ये ऊपर जो है ये जो है ये 5,000। 5,000 के। अच्छा, और ये जो छोटे हैं ये 1,200 रुपये। 1,200। और ये ये 6,000। 6,000। और ये वाले ये 25,000। 25,000 का। कितना महंगा है? अच्छा, और ये वाला इसका नाम क्या है? अच्छा, इसको बताएंगे। ये 6,000 का। और जो येलो वाला है ये भी 6,000। ये भी 6,000 का। और यहाँ पर आ जाएंगी ये सारे वही है। और इनका क्या रेट है? ये 5,000 का पेड़ है। 5,000 का। ठीक है। और ये मुर्गियों का? ये मुर्गी भी 5,000 का पेड़ है। और ये जो कबूतर हैं ये 4,000 का पेड़ है। ये 4,000 का। और काकटेल ये 6,000 का पेड़ है। 6,000 का पेड़ है। और ये वाला 7,000। 7। और ये वाला ये 6,000। 6,000 का। और ये वाला ये 4,000। और ये कौन से? ये और ओगोरोमो। ओगो, इसका क्या रेट है? ये 4,000 का। 4,000। और ये वाले ये 2500 का पेड़ है। किंग साइज। इसका नाम क्या है? किंग साइज। ऑस्ट्रेलियन है ये? किंग साइज। किंग साइज। रेट क्या है? 2500। और ये वाला ये 1,000 का पेड़ है। ऑस्ट्रेलियन रेड आई। रेड आइज है। अच्छा, और दूसरी ये भी रेड आई का। ये भी 1,000 का पेड़ है। 1,000। और ये वाला ये सिंपल जोड़े हैं। ये 800 जोड़े हैं। कितने? 500 का जोड़ा? 800। 800 का जोड़ा। और ये वाला जो कबूतर है ये 5,000 का। 5,000। और ये वाला ये भी आगे फैमिली में। ये भी 5,000 ये 1,200 का जोड़ा है। ये जोड़ा 1,200 का है। फिंच नाम है। फिंच 1,200 का है। और ये जो है
चाइना डॉग, ये चाइना डॉग है। इसका क्या रेट है? ये 2000 का है। 2000। और नीचे नीचे भी चाइना डॉग है, डॉग है, ये भी 2000 का है। 2000 का है। और ये जो है अकेला ये घूम रहा है, उमरा, इसका क्या रेट है? ये 1000 रुपये का सिंगल पीस। सिंगल पीस 1000 रुपये। ठीक है। और ये जो है इसमें पड़े हैं, ये नहीं, अच्छा ये क्या फ़रोख्त हो गए? अच्छा इनका क्या रेट है? ये सारे बादी वाले लड़ाई वाले कबूतर हैं। ये मुख्तलिफ हैं, 2000 का हमारा 2500 का बार है। और ये भी, ये आम सादे हैं, 500 रुपये का बार है, 400 रुपये का बार है। और ये वाले ये नीचे लगे हैं 4000 का पेयर है। 4000 रुपये। और नीचे नीचे 700 का पेयर है। और ये असील मुर्गा ये ब्लैक लाखा है, 6000 कितने का है? 6000 का है। रेट है जी? 6000 एक खुलता नहीं, थोड़ा खोलो तो। थोड़ा ये पूरा खोल देने। मेहरबानी। ऊपर पिछले भी दिखा दे बस। और ये जो मुर्गी हैं, ये देसी हैं। अच्छा इनका क्या रेट है? 3000 का पेड़ है। ठीक होगा। और ये जो ये इस पिंजरों का क्या रेट है? 2500 3000 है, 5000 ये ऊपर वाला 2500 का है, ये वाला ये 5000 ये लगी है, दोनों लगे हैं साथ। अच्छा ये 5000 का। कॉलिंग के लिए और ये वाला ये आम सादे पिंजरे हैं, 1200 रुपये का है। और ये वाला ये 1500 रुपये का कॉलिंग पिंजरा। ठीक। और ये वाला ये 2000 रुपये का कॉलिंग पिंजरा है। 2500 और ये वाला ये 4500 और ये 2000 2000। नीचे वाला नीचे वाला 2500। और ये वाला ये डबल पिंजरा, ये 4500 रुपये का। डबल है। अभी वो एक दो दिखा दे रहे शुक्रिया जी।